राम राम आज जी। जो हमारे पास कार है वो स्कोडा कोडियाक है। क्लस्टर मीटर में लाइट आ रही है। स्टार्ट करता हूँ इसको। स्टार्ट कर दिया। देखो, प्लीज चेक ब्रेक पैड। और ये येलो वाली लाइट आ रही है इसमें। देख लो आप। 1,30,563 किलोमीटर चली गई। और यहाँ भी आपको देखने को मिल जाएगा प्लीज चेक ब्रेक पैड। ये इंफोटेनमेंट सिस्टम है। आगे वाले ब्रेक पैड में सेंसर होते हैं, तो आगे वाले ब्रेक पैड से ही पता चलता है कि हम ब्रेक पैड घिस गया है। स्कोडा की कोडियाक है 4x4 DSG 4x4। ये देख लो। ब्रेक पैड का काम कर रहा हूँ तो सबसे पहले मुझे हैंड ब्रेक डाउन कर लेना चाहिए। ऑन कर लूँगा। ब्रेक पे पैर रखा हुआ था इसलिए गाड़ी स्टार्ट हो गई। पार्किंग बटन रिलीज कर लूँगा और इग्निशन ऑफ। बोनट खोलता हूँ। ब्रेक ऑयल लेवल लो हो गया है क्योंकि ब्रेक पैड घिस चुके हैं ना, तो इसलिए ब्रेक ऑयल लेवल लो हो गया है। अब इसका ये जो कैप है ना, ये खुला हुआ ही रहेगा जब तक हम काम करेंगे। अब इसके मैंने चारों टायर खोल दिए हैं। थिकनेस काफ़ी कम है। सारे टायरों में चेक करूँगा मैं। ठीक है, ये राइट का है, फ्रंट राइट में सेंसर है इसमें। ये रियर राइट का है। इसका ब्रेक पैड कंडीशन ओके है क्योंकि ये 10 mm के आसपास है। 10 mm इसकी थिकनेस है, अभी चलेगा ये, तो इसको हम नहीं चेंज करेंगे। और ये रियर लेफ्ट का है, कंडीशन ओके है इनकी, हम इनको चेंज नहीं करेंगे। आगे वाले ये फ्रंट लेफ्ट का है। ये फ्रंट लेफ्ट का है, ये भी चेंज होगा। ये टूल है अपने पास जो कि ब्रेक पिस्टन को रिलीज करेगा, और ये टूल है, इससे खुलेंगे। तो मैं अब खोलने जा रहा हूँ। कैलिपर निकाल दिया है। ये देख लो, ये तार जो है ना, ये कट गई है, इसलिए लाइट आ गई। और ये बिल्कुल सेंसर पे आकर के ये रगड़ रहा था इस, तो ये अब चेंज करना पड़ेगा। ये दोनों चेंज करूँगा मैं। ये थोड़ी सी लाइनिंग है, इसको साफ़ कर देंगे हम। 30 mm की होती है इसकी थिकनेस, ज़्यादा लाइनिंग नहीं है। एमरी पेपर से क्लीन हो जाएगा ये। तो ये ब्रेक पिस्टन है, टूल लगा दिया है मैंने। टाइट करेंगे इसको इस यहाँ से ऐसे, तो ये पिस्टन पीछे चला जाएगा ऊपर, या फिर किसी टाइट क्लिप से बांध भी सकते हैं। लेकिन कैलिपर चुने हैं, इसको क्लीन करके दोबारा दूसरी ग्रीस लगाऊंगा। ग्रीस ये जल्दी से ख़राब नहीं होती है। यहाँ पर किसी कोई चीज़ लगे नहीं, कटे नहीं बूट, तो ये जल्दी से ग्रीस ख़राब नहीं होती है। ये है इसके नए ब्रेक पैड जो कि मैं इनको लगाऊंगा, और ये खोल के देखता हूँ मैं नए कंडीशन में कैसे दिखते हैं। ये करीब 14 mm का इसमें ये लेदर होता है, 14 mm का। और जो मेटल पार्ट एरिया है, मेटल का एरिया है, वो 6 mm के आसपास होता है। तो अब मैं इनको लगा दूँगा। ये काफ़ी अच्छे कंडीशन में है क्योंकि ये ओरिजिनल पार्ट है ये। और ये ग्रीस यूज करूँगा मैं, जो कि कैलिपर पिन के लिए है। ये कैलिपर पिन हमने ग्रीस कर दी है। कैलिपर पिन कर दी है ग्रीस हमने। और अब ये नया ब्रेक पैड भी एक साइड का हमने लगा दिया है। ये देख रहे हैं, ये जो एरिया है, ये जो कट बना हुआ है, ये बाहर साइड के में रहेगा। जैसे कि अभी ये बाहर लगा रहा हूँ। अब इसका कैलिपर हम लगा देंगे और इनको कर देंगे अच्छे से टाइट, इसका टॉर्क के हिसाब से। ब्रेक पैड लगा दिए हमने, आप देख सकते हैं न्यू दिख रहे हैं पूरे। अब टायर लगाना है, और इधर से भी हमने कंप्लीट कर दिया है सारा। ब्रेक पैड लेवल सेंसर का भी वायर भी लगा दिया, कनेक्टर भी हमने। अब ब्रेक पैडल को 2 से 3 बार प्रेस करना है क्योंकि हमने ब्रेक पिस्टन दबाया था ना, तो वो ज़रूरी है। और यहाँ 1 टच इसको प्रेस करेंगे, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। गाड़ी स्टार्ट हो गई। अंदर तो साउंड का भी पता नहीं चल रहा है, देख लो आप, गाड़ी स्टार्ट है। कोई लाइट नहीं है इसमें ब्रेक पैड की। और यहाँ इंफोटेनमेंट सिस्टम में भी देख सकते हो कोई एरर नहीं है, सब कुछ ओके है। अब यहाँ ब्रेक ऑयल का हम ये कैप लगा देंगे हम। और एक चीज़ और करना है हमें, ये जो देखते हैं अभी, ये जो ब्रेक ऑयल यहाँ पे आया हुआ है बॉडी पे, इसको क्लीन करना है। तो इसको क्लीन करने के लिए हम यहाँ पर
वाटर का यूज करेंगे। ये पानी डाल देंगे, जितना भी ब्रेक ऑयल बॉडी के ऊपर पड़ा है या इधर उधर गया है वो साफ़ हो जाएगा। कूलेंट लेवल ओके है, चेक कर लिया हमने, कंप्लीट कर दिया है हमने। इंजन ऑयल लेवल चेक कर लिया इसमें हमने, और ये चारों व्हील लगा दिया हमने, चारों टायर कंप्लीट हो गए हैं। और अब इसमें इंजन ऑयल ग्रेड जान लेते हैं। 0W30 5.5 लीटर आता है। वाशर फ्लूइड भी हमने टॉप अप कर दिया, मतलब वाइपर का पानी। और अब करेंगे बोनट को बंद। ब्रेक पे पैर रख के ये पुश बटन को एक बार हल्का टच कर दिए हम, गाड़ी स्टार्ट हो गई। अभी इसमें कोई भी एरर नहीं है, कंप्लीट हो गया है सारा काम। अब हम इसमें आपको इसको अब चला के देखेंगे। फाइनल हो गई ये गाड़ी, अब हम इसको चला सकते हैं। हमने हैंड ब्रेक ऑन कर रखा है। हैंड ब्रेक दबाना है, ब्रेक दबा करके ये बटन को डाउन कर देंगे। इसका रिवर्स कैमरा कितना शानदार है, देखो गजब का है। ये पार्क असिस्ट है। इससे एक फ़ायदा ये होता है कि पार्किंग में गाड़ी लगानी हो तो आसान रहता है थोड़ा सा। अभी यहाँ पे बता रहा है प्लीज़ इंडिकेट रिवर्स, गाड़ी बनी हुई इंडिकेटर और रिवर्स गियर लगाना था पीछे जाने के लिए। रिवर्स अभी गाड़ी पीछे जा रही है, ये देखो स्टीयरिंग अपने आप घूम गया। अभी हम जैसे आगे का गियर डालेंगे डी, ये स्टीयरिंग अपने आप ही घूम रहा है। देखो हमने कहीं भी इसमें कोई भी हाथ नहीं लगाया है। और वहाँ गाड़ी बनी हुई आ रही है आगे, ठीक है, ये देखो अपने आप ही घूम रहा है स्टीयरिंग। अब हम इस पार्किंग मोड को हटा देंगे, ठीक, सीधी है, ठीक है, चला रहे हैं। ब्रेक का काम बढ़िया हो गया है, ओरिजिनल पार्ट लगाए हमने चला भी लिया गाड़ी को, कोई दिक्कत नहीं है।